सिगरेट हमारे स्वास्थ्य के लिए बहुत ज्यादा हानिकारक होती है और उसे हमें नो डाउट कभी भी कंज्यूम नहीं करना चाहिए। लेकिन क्या आपने कभी गौर किया है कि लोग जब सिगरेट पीने के बाद बचे हुए छोटे से टुकड़े को सड़क पे फेंक देते हैं तो वही छोटा सा टुकड़ा चिड़िया उठा के लेके जाती है। पर सवाल यह है कि चिड़िया उस टुकड़े का करती क्या है? थांबा, वो पीती नहीं है। एक्चुअली चिड़िया उस छोटे से टुकड़े को ले जाके अपने घोंसले में रख देती है ताकि परजीवियों को यानी कि पैरासाइट्स को वो भगा सके। उस छोटे से टुकड़े में निकोटीन होता है जो कि पेस्टिसाइड का काम करता है, जो कि परजीवियों को घोंसले में पनपने ही नहीं देता। क्या ये इंटरेस्टिंग फैक्ट इसके पहले तक आपको पता था? और अगर नहीं पता था तो चैट सेक्शन में लिखना मत भूलिएगा।